दूंगा। चील जामुन के पेड़ के नीचे सो रहा होता है। तभी टूनी पेड़ पर जाकर मीठे मीठे जामुन तोड़ने लगता है और जल्दबाजी में एक जामुन नीचे गिर जाता है। वह चील के सर पर जा लगता है। कौवा ये देखकर वहां से भाग जाता है। चील टूनी को पकड़ने के लिए दौड़ लगाता है। जैसे तैसे करके टूनी अपनी जान बचाता है। इस घटना से उसे एक शिक्षा मिलती है कि इस दुनिया में भरोसे के लायक सिर्फ माँ और बाप ही है।